Hi, good evening. I'm Dr. Aditi R. Khandelwal and welcome to my channel Flora Frenzy. I hope all of you are fit and fine and बहुत सारी मेहनत चल रही होगी घर में because Diwali is nearing and obviously in India we do a lot of Diwali की सफाई. So yes, everybody जब ये सारा का सारा काम कर रहे हैं वहीं I think it is the month of, I am somewhere shooting in the month of October, mid of October. So this is the month when you prepare for the winter flowers. The winter flowers, the beautiful that makes your garden come alive. So winters में बहुत तरह तरह के जो flowers होते हैं वो आते हैं. Almost like 20-25 types के जो flowers होते हैं वो winters में आते हैं. And वैसे तो कई तरीके हैं उन winter flowers को अपने लॉन में लगाने के. Like you can go to a nursery and then you can, you know, buy the saplings from there of different plants, the flowers that come in the winters. But then why not to go, you know, start doing it from the very start. So today I have got certain seed packets and I will show you the seed packets that I have got, and then we are going to start planting them in my seed tray, and then we'll see how, you know, they come up. So let's get going. So sapling se to la kar ke sabhi log laga sakte hain, but I think the people who are the gardeners, who love to plant, who love doing all these kind of things, the best way for them to do is ki hum log seed lagaye aur uske baad mein chota sapling aaye, fir seed sapling tray ke andar se aap use transfer kare jahan par bhi aapko lagana hai. I think that is the most satisfying part of it, to see actually seed ko sprout hota hua dekhna, then uska sapling banke dekhna, fir plant banna, and then the flowering. So the first question that arises to anybody's mind is ki seed kahan se laen, kaun sa laen. You know, bahut zyada isme dimag lagane ki zarurat nahi hai. Aapke ghar ke paas mein jo bhi garden shop ho, ya probably Amazon, of course Amazon brings home everything, so you can take the seed packets from the Amazon as well. But what I did was I went to the nearby shop and I bought these hybrid seeds. So it's very important ki aap sahi क्वालिटी का सीड लेकर के आएँ, क्योंकि सही तरीके का जो सीड होगा, सही क्वालिटी का, अच्छी क्वालिटी का जो सीड होगा, उसी से आपके जो सैपलिंग्स होंगे वो सारे के सारे स्प्राउट करेंगे. अदरवाइज मैनी टाइम्स ये देखा जाता है दैट आपने सीड भी प्रॉपर तरीके से लगाया, उसको सनलाइट में भी रखा, सब कुछ करा, बट स्प्राउटिंग नहीं हुई. तो वो स्प्राउटिंग इसलिए ही नहीं होती है क्योंकि सीड जो होता है वो सही क्वालिटी का नहीं होता है. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप ध्यान दें. एंड जनरली जो हाइब्रिड क्वालिटी के, जो आई एम नॉट कोटिंग एनी कंपनी एज सच, बट जो भी हाइब्रिड क्वालिटी के सीड्स होते हैं दे हैव गुड स्प्राउटिंग परसेंटेज. सो आई थिंक यू कैन गो फॉर एनी ऑफ दोज, वेजिटेबल्स में भी एंड फ्लावर्स में भी. सो आई हैव, दिस इज गोल्डन हाउस कंपनी एंड आई हैव बॉट द F1 हाइब्रिड सीड्स ऑफ दैट. सो दिस इज द फर्स्ट सीड पैकेट दैट आई एम गोना डिस्कस. सो दिस इज स्वीट पी, एंड स्वीट पी बहुत ही अमेजिंग, इट्स अ वाइन. और जनरली स्वीट पी के सैपलिंग्स तो आपको कभी भी बाजार में नहीं मिलते, आई हैव नेवर सीन इट. बट लास्ट ईयर भी इफ़ यू गो बैक टू माई वीडियो ऑफ विंटर फ्लावर्स, विंटर गार्डन फ्रॉम द लास्ट सीजन, यू विल सी कि मैंने स्वीट पी के प्लांट्स लगाए थे और मेरे पास में तीन जो थे वो प्लांट्स काफ़ी स्ट्रांग हो गए थे और फिर उसमें फ्लावर्स आए थे. आई हैड अ वाइट कलर फ्लावर, आई हैड अ ब्लू पर्पलिश काइंड ऑफ फ्लावर. सो दिस कम्स इन 2-3 कलर्स. So you can see over here there is white color, blue color, pink color, all these colors are available in sweet pea. So that is sweet pea. The second seed that I have is anthurium. So anthurium is again lamba flower hota hai, almost like 2 feet 3 feet tak ka iska flower aa jata hai. To isko aap piche ki taraf lagate hain jab bhi aap kabhi apne garden ko plan kar rahe ho कि कौन सा फ्लावर हमें कहाँ पर लगाना है, तो एंथूरियम इज़ वन थिंग जो कि हम पीछे की तरफ लगाते हैं. और स्वीट पी जो होता है वो पर्दे का यू नो यूज़ में लिया जा सकता है बहुत सारी जगह. सो दैट कैन बी यूज्ड एज अ कर्टन इन योर लैंडस्केपिंग. सो दैट इज़ एंथूरियम फॉर यू. देन वी हैव स्टॉक्स. सो स्टॉक्स एंड एंथूरियम जो होते हैं दे आर ऑलमोस्ट द सेम काइंड ऑफ फ्लावर्स टू अ लेमैन, ऑफ कोर्स दे लुक ऑलमोस्ट सेम. तो इनकी लंबी स्टिक्स जो आती हैं वो होती हैं और ऊपर की तरफ बहुत सारी, ऑलमोस्ट लाइक यू नो 3-4 इंचेस में काफ़ी सारी फ्लावरिंग होती है. सो दैट इज़ स्टॉक. देन वी हैव गजेनिया. गजेनिया इज़ वन फ्लावर जो कि बड़ा शेडेड में भी आता है, एंड गजेनिया को जब भी लगाया जाए तो इट शुड बी पॉटेड इन अ कुंडी काइंड ऑफ अ पॉट.
कि जो थोड़ा सा ज़्यादा ऊंचा ना हो, इतना बड़ा हो, और उसको हम लोग पूरे में साइडवेज उसको फैलने की स्पेस मिले. सो दैट इज़ गजनिया एंड इट कम्स इन अ नंबर ऑफ यू नो शेड्स में आता है, कलर्स में आता है, बहुत सारी उसमें आता है, ऑप्शंस होते हैं इसमें. द नेक्स्ट फ्लावर दैट आई एम गोना टॉक अबाउट इज साल्विया. अगेन इफ यू गो बैक टू माय वीडियोस फ्रॉम द लास्ट सीजन यू विल सी साल्विया जो होता है इट इज़ जस्ट लाइक यू नो द डॉग फ्लावर और द एंथूरियम, लेकिन उसके प्लांट्स जो होते हैं थोड़े शॉर्ट हाइटेड होते हैं. सो इट्स लाइक इतना बड़ा एक फिट का ऑलमोस्ट प्लांट होता है और वहीं पर उसकी लंबी स्टॉक जैसी स्टिक आती है और वहाँ पर फ्लावर होता है. जनरली साल्विया में जो कलर देखा जाता है दैट इज़ रेड, बट इट इज़ ऑल्सो अवेलेबल इन येलोइश कलर एंड समथिंग लाइक ऑरेंजिश कलर. सो दैट इज़ साल्विया. आई हैव गॉट अ लॉट ऑफ फ्लावर्स टुडे. सो द नेक्स्ट फ्लावर दैट आई हैव इज़ वर्बीना. वर्बीना भी बहुत सारे कलर्स में आता है और बीच में जनरली वाइट होता है और चारों तरफ उसमें छोटे छोटे फ्लावर्स आते हैं. सो दैट इज़ वर्बीना दैट आई एम गोना प्लांट. देन आई हैव अलाइसम जो होता है, अलाइसम के अंदर जनरली तीन कलर्स आते हैं, डार्क पिंक, पर्पल एंड वाइट. और अलाइसम भी लंबी स्टिक आती है लेकिन उसके ऊपर छोटे छोटे फ्लावर्स ऊपर गुच्छे में लगते हैं, अनलाइक एंथूरियम जिसमें स्टिक में फ्लावर्स आते हैं. यहाँ पर स्टिक लंबी होती है लेकिन गुच्छे में फ्लावर्स आते हैं. सो दैट इज़ अलाइसम. देन आई हैव पेंजी. पेंजी इज़ अ ब्यूटिफुल फ्लावर. अगेन पेंजी के बहुत ही छोटे छोटे प्लांट्स रहते हैं, तो इफ़ यू आर यू नो प्लानिंग लैंडस्केपिंग योर गार्डन तो पेंजी वुड बी समथिंग दैट कम्स सबसे आगे आगे इन द लाइन ऑफ फ्लावर्स. तो पेंजी अगेन कम्स इन मैनी मैनी कलर्स. बीच में उसमें आईज जैसा कुछ होता है और डार्क कलर होता है, बट बड़े सुंदर कलर्स आते हैं इसके अंदर. बीच में कुछ वाइट का डिज़ाइन और बाहर की तरफ मेन कलर और अंदर थोड़ा सा और डार्क कलर. So that is pansy. Then I have candida. Poppy. Poppy has been very very near to my heart. So I keep telling you, you know, certain instances from my childhood. So we used to stay in Kotputli. It is a place nearby Delhi. और जयपुर के बीच में आता है Kotputli. वहाँ पर जब हम लोग रहते थे तो हमारे माली भैया जो होते थे वो कुछ फ्लावर्स हर बार लगाते थे. So poppy was one of them. और पॉपी के बहुत सुंदर रेड कलर जो इसका स्पेसिफिकली आता है दैट इज़ वेरी वेरी ब्यूटीफुल. जनरली रेड एंड वाइट में पॉपी देखे जाते हैं. एंड यू नो एट दैट टाइम आई ऑल्सो स्टार्टेड पेंटिंग अ लिटिल. तो हमारे जो सर थे उन्होंने हमें ये फ्लावर जो था पॉपी का फ्लावर वो ही हमें सिखाया था एंड आई वॉज इन फिफ्थ स्टैंडर्ड. सो अगैन दैट इज़ समथिंग विच वॉज वेरी नियर टू माई हार्ट. सो दैट्स पॉपी एंड आई एम गोना यू नो हैव इट इन माई गार्डन दिस ईयर. देन आई हैव स्वीट विलियम. स्वीट विलियम इज़ वन ऑफ द एडिबल फ्लावर्स. तो आप जब खाना बनाते हैं और उसको डेकोरेट करने के लिए ऑल्सो यू कैन हैव स्वीट पी इन योर गार्डन. ओ देन वी हैव फ्लॉक्स. फ्लॉक्स हमेशा बहुत सारे कलर्स में आते हैं और फ्लॉक्स को जनरली एक ही जगह के एरिया में बहुत सारे कलर्स के जो होते हैं फ्लॉक लगा देते हैं. फ्लॉक्स इज़ वन ऑफ द फ्लावर्स जो काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग रहता है. सो यस फ्लॉक्स इज़ अगेन वन ऑफ माई वेरी वेरी यू नो मुझे काफ़ी पसंद है फ्लॉक्स. एंड बड़ी बड़ा लो मेंटेनेंस है. सो अगेन इट इज़ वेरी यू नो नाइस. देन आई हैव लैक्सपर. सो लैक्सपर जो होता है वो भी काफ़ी सारे कलर्स के अंदर आता है. जनरली ये भी स्टिक के अंदर आता है. सो दैट्स लैक्सपर. ओके सो सीड से सैपलिंग बनाने के लिए द फर्स्ट थिंग दैट वी नीड ऑफकोर्स आर द सीड्स जो मैंने आपको बता दिया कि मैं कहाँ से लेके आई हूँ. द सेकेंड दैट थिंग दैट वी रिक्वायर इज अ सीड ट्रे. सो बेसिकली ये जो ट्रे है दिस इज़ वेरी ईजिली अवेलेबल किसी भी गार्डनिंग शॉप पे, अमेजोन पे, कहीं पर भी आपको मिल जाएगी. और ये बहुत ज़्यादा महंगी भी नहीं आती है. मैक्सिमम 25-30 रुपीज़ पर ट्रे पड़ेगा. एंड यस द थर्ड थिंग दैट वी हैव ओवर हियर इज़ द मीडियम दैट आई एम गोना यूज़. तो मीडियम दैट आई एम गोना यूज़ इज़ कोकोपीट, प्योर कोकोपीट. ये कोकोपीट का पाउडर है. जनरली कोकोपीट जो है वो अवेलेबल होता है ब्रिक्स में. यू कैन अगैन गो बैक टू माई वीडियो दैट आई डिड स्पेसिफिकली ऑन कोकोपीट. उसमें कोकोपीट को मैंने पूरा एक्सप्लेन करा हुआ है. सो दिस इज़ कोकोपीट. इसको मैंने ब्रिक को तोड़ करके पानी में भिगो करके रखा और ऑलमोस्ट ओवरनाइट भिगोने के बाद में मैंने उसको पानी उसमें सारा सोख लिया एंड दिस इज़ वॉट आई हैव राइट नाउ. सो भुरभुरा सा ऐसा बुरादा जैसा है एंड यस कोकोपीट. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. द फर्स्ट थिंग दैट आई एम गोइंग टू सो इज सो पहला सीड जो आज मैं बोने जा रही हूँ दैट इज़ फ्लॉक्स एंड दिस इज़ द आउटर पैकिंग. ये पूरा का पूरा यू नो मॉइस्चर, हीट और वाटर रेजिस्टेंस है. तो दिस इज़ प्लास्टिक और इसके अंदर जो आप देखते हैं दिस इज़ द पेपर बैग दैट आई हैव रिसीव्ड.
एंड फ्लॉक्स के जो बीज होते हैं वो काफ़ी छोटे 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 होते हैं. सो लेट मी शो यू ऑलमोस्ट लाइक 20-30 सीड्स इसके अंदर हैं. सो दिस इज़ फ्लॉक्स सीड्स. अब मैं जो कोकोपीट है प्लेन कोकोपीट उसको मैं इसमें डालने की सो लॉट ऑफ पीपल आस्क मी कि क्या इसमें मुझे किसी भी तरीके की कोई वर्मी कॉम्पोस्ट या कुछ भी डालने की ज़रूरत है. सो नॉट एट ऑल. जब तक हमारे पास में जो केवल सीड को ही हमें सो करना है तब तक हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है कि हम इसके अंदर कोई भी और चीज़ मिक्स करें. सो दिस इज़ प्लेन कोकोपीट जो कि मैं यहाँ पर डाल रही हूँ और मैं इसको ऐसे ही मैंने डाल के और इसको स्प्रेड कर दिया है तो ये सारे के सारे जो पॉकेट्स बने हुए हैं इसके अंदर उसमें चला गया. तो ये मैं डालती जा रही हूँ. यू हैव टू बी वेरी केयरफुल अबाउट दिस. तो दिस गोज द लास्ट वन और ये सारा का सारा मैंने बंद कर दिया है. सो दिस इज आई एम गोना कट दैट नाउ एंड पुट इट इन माई ट्रे. जैसे कि मुझे पता हो रहे दैट इज फ्लॉक्स एंड दिस इज लक्सफर. So the third seed that I'm going to sow in this is pansy. Again, अंदर से कागज़ का पैकेट निकला है और pansy भी बहुत ही छोटा छोटा सीड है. इसको हम और में डाल देते हैं. So I'm going to start with this. This is hardly going to go in any, you know, just 2-3 pockets में ही जाने वाला है ये क्योंकि बहुत ही ज़्यादा छोटे सीड हैं इसके. Thank you.
लाइकवाइज मैंने सारे के सारे जो हैं वो कर दिए हैं सीड्स, मेरी सारी ट्रेज जो है अब रेडी हो चुकी हैं। एंड देयर इज समबडी हु वांट्स टू से हाय, सो दिस इज बूजो एंड बूजो अब इतना बड़ा हो चुका है, सो ही इज ऑलमोस्ट लाइक 8-10 months और बहुत शैतान हो गया है एंड ही इज वन पर्सन जो लॉन का गेट खुलते ही सबसे पहले भागता है एंड ही लव्स टू स्पेंड टाइम इन माई लॉन, ही सिट्स इन द पॉट्स एंड ही जस्ट लव्स बींग बिटवीन द प्लांट्स, सो दैट्स बूजो। एंड मैं ये सारी चीज़ें हटा देती हूँ, अब जो नेक्स्ट बट सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो पार्ट बचा है दैट इज़ वाटरिंग इट। सो पानी देना अगेन इज़ एन आर्ट और आप दोबारा मेरे से एक वीडियो देख सकते हैं जो कि मैंने लास्ट सीजन करा था ऑन हाउ टू वाटर योर प्लांट्स करेक्टली। सो ओवर हियर आई हैव दिस वाटर कैन और आप देख सकते हैं हाउ ब्यूटिफुल दिस इज़, दिस इज मेड विद मेटल एंड दिस वॉज अ गिफ्ट दैट आई गॉट फ्रॉम अ वेरी डियर स्टूडेंट। सो एज़ यू नो आई एम टीचिंग इन अ यूनिवर्सिटी, सो मेरे अंडर एक बच्चे का PhD हुआ था, दैट्स निधि सक्सेना एंड थैंक यू निधि फॉर द ब्यूटिफुल एंड थॉटफुल गिफ्ट। सो ये मेटल का फिश है, दिस कैन बी यूज एज अ शो पीस एज वेल एज इट्स अ वाटर कैन, सो येस दैट्स वॉट आई एम गोना यूज इट फॉर। सो मैं हाथ लगाऊंगी सबसे पहले यहाँ पर, जैसे कि किसी भी तरीके का जर्क मेरे प्लांट्स पे और मेरी सीड पे ना पड़े। सो मैं धीरे धीरे इसमें पानी दे रही हूँ, ऑलवेज यूज सच काइंड ऑफ यू नो कुछ ना कुछ आप हाथ वाथ लगा करके ही दें और धीरे से पानी दें जब भी आप कोई सीड सो करते हैं तो। नाउ फॉर द लास्ट थिंग, हमने बचपन में पढ़ा था कि सीड को जर्मिनेट करने के लिए दो चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, वाटर एंड सनलाइट। सो दिस माई सीड ट्रे इज़ रेडी एंड आई एम गोना पुट इट ऑन माई रूफ, जहाँ पर कि अच्छे से धूप आती है वहाँ पर मैं इसे रख दूँगी एवरी मॉर्निंग और प्रॉबली इन द इवनिंग आई एम गोना वाटर इट जस्ट लाइक हाउ आई डिड राइट नाउ। एंड अराउंड 10-12 डेज के अंदर इसमें से जो जर्मिनेशन होगा वो विजिबल हो जाएगा। आई विल कीप यू अपडेटेड विद ऑल द प्रोग्रेस ऑन माई सीड्स थ्रू माई इंस्टाग्राम पेज, सो इफ़ यू हैवेंट फॉलोड मी ऑन माई इंस्टाग्राम पेज प्लीज़ डू विजिट फ्लोरा फ्रेंजी एंड फॉलो मी ओवर देयर। एवरी डे बेसिस पे आई एम वेरी एक्टिव ऑन इंस्टाग्राम, तो मैं रोज़ वहाँ पर कुछ ना कुछ पोस्ट करती हूँ एंड सैटरडेज एंड संडेज आर काइंड ऑफ द ब्लॉकबस्टर डेज बिकॉज सैटरडे को मैं पिक्चर्स पोस्ट करती हूँ ऑफ द ट्रे गार्डन्स दैट आई पोस्ट द मेकिंग ऑफ दोज ट्रे गार्डन्स ऑन संडेज, सो सैटरडे संडेज आर रिजर्व्ड फॉर ट्रे गार्डन्स। सो येस ऑन दैट नोट थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल एंड इफ यू हैवन सब्सक्राइब टिल नाउ प्लीज डू सब्सक्राइब, स्प्रेड द वर्ड टू योर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड विश यू वेरी वेरी हैप्पी दिवाली, अ सेफ दिवाली। Hopefully the corona is not gonna come back, the third wave is not gonna hit India, so fingers crossed for that and yes a very very happy Diwali to all of you, bye bye.